आज मुझे प्राइवेट जेट में जाकर उसका टिकट क्यों कटाना पड़ा। आज सुबह उठते ही मैगी मिल गई। मैं सोचता हूँ आज सूर्य किधर से उदय हुआ है। वो बात अलग है, मैं 10:30 बजे उठा और मैं मेरे नकली आईफोन का शो ऑफ करते हुए सीधा बैग उठाकर घर से निकल जाता हूँ नानी के लिए, और हवाई अड्डे पर आकर एरोप्लेन का इंतजार करने लगता हूँ। इतने में मेरा प्राइवेट जेट आ जाता है और इसमें मैं जाकर बैठ जाता हूँ। इतने में ये टोपीबाज आदमी आकर मेरा टिकट काटने लगता है, मेरा मतलब बस कंडक्टर। और इस प्राइवेट जेट का टिकट मुझे 19 रुपए का पड़ा। मुझे उतरते प्राइवेट घोड़ा मुझे लेने आ जाता है और मैं कुछ जरूरी कागज लेकर ताजमहल पर जाता हूँ। ताजमहल के अंदर पत्तल ढोने का काम चल रहा था और मैं ये जरूरी कागज इनके हाथ में देकर आ जाता हूँ। ये मेरा यूट्यूब चैनल देखकर मेरा ऑटोग्राफ लेने लगते हैं तो मैं इनको ऑटोग्राफ देता हूँ और सीधा नानी के घर के लिए निकल जाता हूँ। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, अगर नहीं आई तो भी लाइक करो।